अभी हम लोग मदरबोर्ड पे प्रोसेसर कैसे इंस्टॉल करेंगे उसके बारे में देखेंगे। मदरबोर्ड पे प्रोसेसर इंस्टॉल करने से पहले हम सॉकेट के बारे में जानेंगे। ये मदरबोर्ड का ये सॉकेट है जो आप देख सकते हैं। ये 1156 का सॉकेट है, LGA1156, जो कोर i3, i5 और i7 प्रोसेसर को सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे हम लोग कोर i3 प्रोसेसर को इंस्टॉल करना दिखाएंगे। अभी ये सॉकेट को आपको पहले क्या करना पड़ेगा, ये जो उसका लीवर है ये आप देख सकते हैं, ये लीवर है, इसको लेफ्ट हैंड की तरफ, राइट हैंड की तरफ रिमूव करना पड़ेगा। तो अपने आप ये लीवर खुलने के बाद ये उसका जो प्लेट है ये बाहर आ जाएगा। तो आप इसे रिमूव कर लें। नाउ अभी आप यहाँ पे जो उसके पिन से, सॉकेट के पिन से, ये अभी आप देख सकते हैं। अभी आप इसके ऊपर में प्रोसेसर को इंस्टॉल करना है। प्रोसेसर को इंस्टॉल करने के लिए आप बड़ी केयरफुली उसे होल्ड करें। पहले देखें कि आप प्रोसेसर को साइड से होल्ड करें, ना कि इसके जो कनेक्टर्स हैं यहाँ पे उसको टच करें। तो ये अभी आपको इसको इंस्टॉल करने पहले आप इसमें 3 चीज़ों की तरफ ध्यान दें। पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे 2 उसके कट मार्क्स हैं। तो सिमिलरली यहाँ पे मदरबोर्ड के जो सॉकेट है इसमें भी ऐसे 2 नॉचेस हैं। तो ये कट मार्क उसी के साथ मैच होना चाहिए। सेकेंड जो है, यहाँ पे आप देखेंगे ये यहाँ पे इधर इस तरफ होना चाहिए, जो यहाँ पे इसे मार्किंग बताया गया है। तो अभी ये नॉचेस मैच होने के बाद आप इसको इस तरह से प्लेस कर सकते हैं। धीरे से आप इसे प्लेस कर लें। उसके बाद ये जो उसका कवर है आप इसको लगा लें। इसके बाद आप इस जो लीवर अपने निकाले थे इसको क्लोज कर लें। इस तरह से आप प्रोसेसर को मदरबोर्ड पे इंस्टॉल कर सकते हैं।